तो दोस्तों आज मैं आई हूँ अपने मिर्ची के बगीचे में कुछ मिर्ची को तोड़ने। मुझसे एक ग्राहक ने 100 ग्राम मिर्ची की मांग की है। देखती हूँ उसमें से मैं कितनी मिर्ची निकाल पाती हूँ। हमारे बगीचे में ज़्यादा मिर्चियों के पौधे नहीं लगे हुए, जिस कारण इसमें ज़्यादा मिर्चियाँ आई नहीं। क्या पता इसमें 100 ग्राम मिर्चियाँ निकलेगी भी या फिर नहीं। क्या आप लोग भी अपने बगीचे में मिर्चियों के पौधे लगाते हैं? और आपके लगाने का तरीका क्या है मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, ताकि मैं आप लोग से सीख के अच्छी तरह से मिर्चियाँ लगा। लेकिन फिर भी मैंने बहुत कोशिश करके 100 ग्राम मिर्ची तोड़ ही लिया।